अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से हूँ। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम आईटेल मोबाइल का चार्जिंग जैक कैसे चेंज करेंगे। ठीक है, आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँचता रहे और आप हमारी बर वक्त वीडियो देख सकें। सबसे पहले हम ना इसके ये पेज खोलेंगे। ठीक है, बाकी तो मेरे पेज खोल लिए थे, बस यही एक ही पेज रहता है। इसे खोलने के बाद हम इस मोबाइल को खोलेंगे। ठीक है, अब हम इस मोबाइल को खोल लेंगे। अब देख रहे हैं हमने इसे खोल लिया है। अब हम सबसे पहले पीछे चेक करेंगे इसकी कोई सिम या कार्ड तो इसके अंदर तो नहीं है। अब कुछ भी नहीं है, नहीं तो वो टूट भी सकता है, इससे हमने सबसे पहले वो भी बाहर निकाल लिया था। ठीक है, अब हम इसके बोर्ड को बाहर निकालेंगे। आप हमारी वीडियो के साथ जुड़ रहे हैं, हम आपको दिखाते हैं। अगर आपने मुकम्मल तरीका जानना है तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें। सबसे पहले हम इसका स्पीकर निकालेंगे। ठीक है, ये देखें, ये हमने स्पीकर निकाल लिया। ये कैमरा इसका और ये लाइट। ठीक है, इसको हम बड़ी एहतियात से निकालेंगे। इनको निकालने के बाद फिर हम इसका बोर्ड निकालेंगे। ये देखें, ये आप देख सकते हैं, हमने इसको बड़ी एहतियात के साथ निकाल दिया है। अब हम ये बोर्ड निकाल रहे हैं। अब हमने बोर्ड को भी निकाल दिया है। ठीक है, अब आप देख सकते हैं हमने इसका जैक डालना है, तो इसके लिए हमें इसका सबसे पहले इसका टच पैड भी उतारना पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप, हम इसका टच पैड उतार लेंगे। ये उतर गया इसका टच पैड। ठीक है, ये हमने इसका टच पैड उतार लिया है। अब हम इसको उल्टा कर देंगे, इसके ऊपर कोई ना कोई चीज़ रख देंगे जिसकी मदद से हम आसानी से जैक को हीट दे के उठा सकें ऊपर से और ये मोबाइल ना हिले। इसके लिए हम ना ही ज़्यादा वजनी चीज़ हो ना ही हल्की, सही हो, मतलब ये देखिए, आप देख सकते हैं हमने इसे रख दिया है। अब हम हीट गन ऑन कर लेंगे और इसे ऊपर से हल्की हल्की हीट दे के जैक को उतार लेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं हम इसे हीट गन से हीट दे रहे हैं। ये आप देख लें, ये हीट दे के इसे चेक करते रहना, जब हिलने लग जाए फिर इसे उठा लेना। ये देखें, ये हमने इसे उठा लिया है। ठीक है, आप देख सकते हैं। अब आप देखें, हम जैक उतारने के बाद अब हम कावे लेंगे। अब हम कावे की मदद से इसके सारे पॉइंट जो हैं उनको ठीक कर लेंगे, मतलब रिसोल्व कर देंगे। ये आप देख सकते हैं, ये पहले इसे ना ठंडा होने के लिए छोड़ा था, ठंडा हो गया। अब हम कावे की मदद से इसके पॉइंट ठीक कर रहे हैं। ठीक है, आप देख लें, इसके पॉइंट हम ठीक करेंगे। इसके पॉइंटों के ऊपर कली भी लगाएंगे हम, ताकि जब हम नया जैक लगाएं तो वो आसानी से लग जाए। ये देखें, ठीक है। अब हम एक जैक लेंगे और जो इसके ऊपर लगाना होगा उस जैक को उठा लेंगे। ये पहले इसके हम पॉइंट रिसोल्व कर लें। ये आप देख सकते हैं, अब ये इसके पॉइंट रिसोल्व हो चुके हैं अच्छी तरह से। अब हम एक है जैक उठाएंगे, उसके भी पॉइंट अच्छी तरह से रिसोल्व करेंगे ताकि हमारा जो, ये देख सकें, ये देखें, इसके ऊपर जो जैक लगेगा हम इसको उठा लेंगे और इसको पॉइंट को भी रिसोल्व करेंगे। ठीक है, ये चेक 1 मिनट इसका रुकना पड़ेगा। उसको जो चेक लगेगा वही ही हम उठाएंगे। ये 50 लगेगा इसे। ठीक है, वो हमने उठा लिया है। ये इसके पॉइंट पीछे से रिसोल्व कर रहे हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं,
بہت ہی اچھے سے اس کا کام کیا جا رہا ہے، دیکھ لیں۔ یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم اس کا جیک اٹھا لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب جیک لگانے کے لیے ہم بورڈ کو نیچے سے ہیٹ دیں گے اور اس جیک کو ہم لگا لیں گے۔ یہ آپ دیکھتے جائیں کتنے ہی، یہ بہت ہی محنت کا کام ہوتا ہے جیک لگانا، چارجنگ جیک بورڈ۔ یہ ہم چینج کر رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ اب نیا ہم لگا رہے ہیں۔ یہ دیکھتے جائیں آپ، دیکھتے جائیں، یہ آپ دیکھیں، ہم اسے ہیٹ دیتے رہیں گے جب تک اس کے پچھلے پوائنٹ، اچھا وہ نا ہم نے غور سے دیکھا نہیں تھا، وہ جو جیک تھا نا اس کے پوائنٹوں کا بھی مسئلہ تھا، ٹھیک ہے۔ اب ہم نیا جیک اٹھائیں گے اور اس کو لگائیں گے، وہ اس کے پیچھے سے تھوڑا پوائنٹ ٹیڑھے تھے، ہم نے اس ٹائم دیکھا نہیں ہے، ہم سے غلطی ہو گئی۔ آپ نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ پیچھے پوائنٹوں کو ٹیڑھا نہ ہونے دیں، صحیح سے لگائیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم نیا جیک لگائیں گے، یہ دیکھیں، ہم نے یہ نیا جیک اور اٹھا لیا تھا اور اسے اور کو لگا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اب یہ لگ گیا ہے، اب اسے ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑیں گے، جب یہ ٹھنڈا ہوگا خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اب ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ اب ہم ہیٹ، یہ پیچھے سے جو پوائنٹ اور ٹیڑھے تھے اسے پھر ہیٹ دے کے ٹھیک کر لیں گے۔ یہاں سے ٹیڑھا آپ کو لگے نا، وہاں سے ٹھیک کر لیں ہیٹ دے کے۔ اب یہ دیکھیں، یہ اب صحیح سے لگ چکا ہے۔ اب ہم اس کی ہیٹ بند کر دیں گے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اسے لگا لیا، اب ہم اس کی ہیٹ بند کر دیں گے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا جیک اچھے سے لگ چکا ہے۔ آج کی ویڈیو کا یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں، امید کرتا ہوں آپ آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند ہے، ہمارے